हेलो प्रिय मित्रों, जसदीप मेरा नाम। आप मुझे फेसबुक पे तो जानते ही होंगे, अगर आप मेरी फ्रेंड लिस्ट में ओबियसली। तो ये वीडियो मैं आज बना रहा हूँ जो भी बंदे घर से काम कर रहे हैं। तो मैंने आज अपनी थोड़ी जो वर्क स्टेशन है उसका थोड़ी सेटिंग करनी थी। कुछ सामान भी मैंने अमेज़ोन से मंगाया था, तो उस सब को इंस्टॉल करके आपको दिखाऊंगा कि एंड में क्या बनता है। सो ये मेरा सेटअप है एंड ये सीपीयू मेरे दाते के ज़माने का है। काफ़ी पुराना है बट अपने ज़माने का बहुत ही हाई एंड प्रोसेसर और हाई एंड ग्राफिक कार्ड था इसमें। ये RGB माउस एंड कीबोर्ड बिकॉज आई लाइक RGB। एंड जो मेरे डुअल स्क्रीन मॉनिटर्स हैं, वन फ्रेमलेस एसर, वन फ्रॉम डेल थोड़ा पुराना है बट क्लैरिटी काफ़ी अच्छी है। ये मेरी सड़ी हुई चेयर है बट मेरे अभी तक साथ दे रही है। तो ये मैंने फ़ैन मंगाया था, RGB फ़ैन, जो कि मुझे बाद में पता लगा कि ये एक स्पेशली सहारा ATX ब्रांड का फ़ैन है जिसके लिए कि RGB कंट्रोलर की ज़रूरत पड़ती है। तो फिर मैंने वो भी मंगवाया क्योंकि ये 6 पिन कनेक्टर के साथ आता है और जो नॉर्मल मदरबोर्ड 4 पिन कनेक्टर ही सपोर्ट करता है। सो ये है RGB कंट्रोलर। इसमें मैं 7 और फ़ैन लगा सकता हूँ और मेरी पावर सप्लाई मोर देन इनफ है। और ये DVI केबल थी जो मैंने अपने डेल मॉनिटर के लिए मंगवाई है क्योंकि वो HDMI सपोर्ट नहीं करता। और ये वाइट कवर टेबल को कवर करने के लिए। दिस इज़ नियॉन साइन जो अपना मैंने चैनल का साइन बनाने के लिए मंगवाई थी, पर इसने स्कैम कर दिया इन दी एंड। अगेन चाइनीज़ स्टफ़ कुछ भी अच्छा नहीं कर रहे हैं इस साल में तो स्पेशली है। और ये सॉफ्ट लाइट मेरी जो कभी कभी यूज़ करता हूँ मैं, कभी कभी काम भी आ जाती है, कभी कभी नहीं आती, तो इसको भी थोड़ा चेंज करूँगा मैं। तो डू लेट मी नो हाउ दी होल प्रोसेस वेंट ऑन। सो ये मेरे थोड़े टॉयज़ कह लो। एंड ये मेरे बेस्ट हेडफोन्स ऑडियो टेक्निका M50 जो कि बेस्ट इन क्लास है। बहुत 3 साल पुराने हैं बट स्टिल वर्क्स वेरी नाइसली। इफ़ समवन हैड इट दे विल नो। सो ये सेटअप है। अभी मैंने टाइम लैप्स पे लगा के आपको दिखा रहा हूँ। एंड मेरी निकर पे किसी ने कोई कमेंट नहीं करना क्योंकि लिटरली मैं भूल ही चुका हूँ कि कब मैंने अपनी जीन्स लास्ट टाइम देखी थी। ऊपर से गर्मियों का मौसम आ गया है एंड वायरस अभी तक नहीं जा रहा, तो सीरियसली सबकी वाट लगी हुई है। एंड यूट्यूब पे अब हम आ गए हैं एंड इंस्टाग्राम, टिकटॉक एंड और कोई भी ऐप हो, कुछ नहीं वैसे छोड़ा, पर आई रियली सपोर्ट टिकटॉक बैन कर देना चाहिए। कोई फ़ायदा नहीं है। सो अभी यहाँ पर मैं फ़ैन इंस्टॉल कर रहा हूँ। ये मैंने लगाई चेपी जो मुझे यही CD-ROM के साथ में ही कोई जगह मिली, यही मेरे को बेस्ट लगी। एंड ये मेरा जो मदरबोर्ड है, अगर आपने कभी सुना हो सेबर टूथ असूस का टफ सीरीज़, पुराना है काफ़ी बट रियली गुड। एंड ये मैंने गलती यहाँ पर कर दी थी कि मैंने जो लिक्विड कूलिंग का फ़ैन है वो रिप्लेस करके ये नया RGB फ़ैन वहाँ पर लगा दिया, जो ऑब्वियसली मुझे फिर एरर मैसेज मिला एंड फिर जो मैंने बाद में चेंज किया। एंड जो मेरा प्रोसेसर है बाय द वे, ये है AMD FX 9600 8 कोर प्रोसेसर जो अपने टाइम का बादशाह हुआ करता था। एंड पावर सप्लाई मेरे पास जो है 850 वाट्स की है जो कि मोर देन इनफ है, ओवर किल है बेसिकली बट फ्यूचर प्रूफ है। सो यहाँ पर मैंने 4 पिन कनेक्टर से अपने RGB कंट्रोलर को कनेक्ट कर रहा हूँ। 2 इसके पावर कनेक्टर हैं, एक मदरबोर्ड पे जाता है, एक ये पीछे लगता है। उसके बाद ये नियॉन साइन जब मैं बनाने लगा, मैंने सेल ब्रांड न्यू डाले एंड चला ही नहीं। यही मेन चीज़ थी जो मैंने मंगवाई थी, जिसके लिए मैं एक्साइटेड था और वो नहीं चली। बट इसके लिए मुझे अमेज़ोन ने रिफ़ंड दे दिया और मुझसे वापस भी नहीं मांगा, सिर्फ मैंने रिफ़ंड फाइल किया और साथ के साथ मेरा रिफ़ंड आ गया। ये मेरा सारा सेटअप पूरा हो गया। तो
Do let me know how it looks and enjoy the final result. एंड मैं ज़्यादा पोस्ट नहीं डालता फेसबुक पे और यूट्यूब पे मैं फिर भी पोस्ट वगैरह थोड़े डालते रहता हूँ. इफ़ यू डू लाइक टू सी देन यू कैन सब्सक्राइब मी एंड yeah, thanks for your time. Have a good day.